हेलो एवरीवन, इन दिस वीडियो हम पार्ट 2 डिस्कस कर रहे हैं नेचर एंड सिग्निफिकेंट ऑफ मैनेजमेंट का। तो इस वीडियो में क्या है, हम डिस्कस करेंगे मॉडर्न डेफिनेशन के बारे में। मॉडर्न डेफिनेशन क्या होती है? सो मॉडर्न डेफिनेशन इज द क्रिएशन एंड मेंटेनेंस ऑफ एन इंटरनल एनवायरनमेंट इन एन एंटरप्राइज वेयर इंडिविजुअल वर्किंग इन ग्रुप इफेक्टिवली एंड efficiently टुवर्ड्स ऑर्गेनाइजेशन गोल्स। मतलब कि मॉडर्न डेफिनेशन ये कहती है कि मैनेजमेंट एक क्रिएशन है, एक मेंटेनेंस है उस इंटरनल एनवायरनमेंट का जो एक बिजनेस के, एक एंटरप्राइज के अंदर होती है। ठीक है, जहां पर हर एक इंडिविजुअल, हर पर्सन, हर एक वर्कर एक ग्रुप में काम करते हैं इफिशिएंटली एंड इफेक्टिवली। इफिशिएंटली एंड इफेक्टिवली जो हमारे दो एलिमेंट है, ये हम जो नेक्स्ट वीडियो हमारा आएगा बेसिक्स ऑफ डेफिनेशन जो है इसका, उसमें हम डिस्कस करेंगे। तो वहां पे जो वर्कर हैं उस इंटरनल एनवायरनमेंट में हर एक इंडिविजुअल एक ग्रुप में काम करता है इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली टुवर्ड्स ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स, अपने ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स को पाने के लिए। ठीक है, हम आपको कुछ बेसिक्स है इस डेफिनेशन में से कुछ बेसिक्स हमारे पास है, 4 बेसिक है: प्रोसेस, इफेक्टिवनेस, एफिशिएंसी एंड ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव। अब इनको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। अभी तक के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच।